आप देख रहे हैं विजुअल्स में डॉक्टर BRC क्लिनिक एट द रेट होम का पंजाब फ्लड रिलीफ कैंप। हमारी टीम न केवल जख्मी और बीमार लोगों का इलाज कर रही है, बल्कि डोर टू डोर जाके ये अवेयरनेस स्प्रेड करने की कोशिश कर रही है कि वाटर बॉर्न डिजीज कई गुना बढ़ जाते हैं फ्लड के बाद। उन डिजीज को प्रिवेंट करने के लिए अपने वेट अनुसार फॉर एवरी 10 kg ऑफ वेट एक नीम का पत्ता, यानी कि 50 kg के आदमी के लिए 5 नीम के पत्ते खाली पेट रोज चबाना है। और अगर बीमारी हो ही गई तो यही काम दिन में 3 बार करना है, ब्रेकफास्ट से पहले, लंच से पहले और डिनर से पहले। ऐसा करके 3 से 5 दिनों में इन बीमारियों का सामना किया जा सकता है, इन्हें ठीक किया जा सकता है। और एलोपैथी के जाल से बचें, एंटीबायोटिक, एंटीपायरेटिक, एंटीवायरल लेने से बचें, अपने आप को स्वस्थ रखें।